So welcome Mr. Dhairya Parekh, and he's our career oriented long term trading course ke student hai. He's a businessman also. So main chahta hu Mr. Dhairya apna success journey trading NIFM and Smart Disha Academy ke sath kaise shuru kiye hain aur aage kaise badhe hain uske bare mein thoda jankari dein please. Pehle to maine social media pe NIFM ka dekha tha, aapka video dekha, us pe maine dekha. फिर अहमदाबाद आया एक दिन, फिर एक दिन सर्च करा, अब आपके मैडम के साथ बैठा, चालू तो करना है कुछ, क्योंकि हमारा बिजनेस ही गोल्ड भी है, गोल्ड बिजनेस का ही है, भाव तो हम नस में है, भाव तो गुजराती में बोलना है, सब गुजराती में करना, मिक्स करके बोल सकते हो. हाँ गुजराती में बोलो. हाँ बोल रहे हैं. हाँ भाव तो आम वर्षों थी नस में छे, एटले मैं तो कई વધારે કંઈક આગળ વધી એમ શેર માર્કેટમાં ને કોમોડિટી માર્કેટમાં સર પાસે કંઈક જાણવા મળે, એટલે બસ ધીમે ધીમે ચાલુ કર્યું. પહેલાં તો બહુ ભૂલ કરી હતી, પહેલાં તો સાહેબે પહેલાં ઓપ્શન ઓરેકલ સોફ્ટવેર આપ્યો ને, ત્યાં બહુ હેરાન થયો. આમ હિસાબ કર્યા, રોલા હિસાબ કર્યા, એ સાહેબને મેં બતાવ્યા બે ત્રણ વાર, સાહેબ કે આ નથી કરવાનું કે આપણે. ત્યારથી મેં ઓપ્શન ઓરેકલ ડિલીટ મારી દીધું, ઓપ્શન ઓરેકલ ડિલીટ જ મારી દીધું, નથી કરવું એ બધું. આ પછી વચ્ચે અહીંયા માર ખાઈ ગયો કે સેટિંગ આડાવડા કરતો, રાત ઉતરીને જોતો, આમ બેક ટેસ્ટ જોતો કે આમથી, પણ એ મેળ ન આવ્યો. પછી સાહેબને કીધું, સાહેબ આ મેળ નથી આવતું. તો પછી એમાં એ સાહેબે કીધું કે સેટિંગ તો બદલાવાના છે જ નહીં, એમાંથી આગળ ધીમે ધીમે ડેવલપ કર્યું, CCI ને બધું આગળ સર જે રીતે સમજાવ્યું એ રીતે ડેવલપ કર્યું, અને બસ એ આગળ આવેલું રહ્યું, ને હમણાં સારો એવો પ્રોફિટ કર્યો ગોલ્ડમાં. ડિલિવરી લેની કે બાકી હૈ તો કભી કભી ટ્રેડ જૈસે હોતા હૈ, પ્રેક્ટિકલ લાઈવ ટ્રેડ હોતા હૈ. સો કુછ ઇન્સિડેન્ટ હુઆ હૈ તો મેં બોલુંગા ધૈર્ય, તો બતાઓ કે કૈસા હમને ગોલ્ડ મેં સિલ્વર મેં જૈસે હોતા હૈ, જૈસે એક દિન કેરી કિયા થા, કરના નહીં કરના, કૈસા ઇન્સિડેન્ટ થોડા સા. હા મેને 1.5 કિલો કે આસપાસ હેને મેં લે લી થી ડિલિવરી, જબ ગોલ્ડ પડા થા તબ. ફિર તો એ ક્રાઇસિસ આયા, પર ઉસકે પહેલા મેં સરકો રાત કો મેસેજ કિયા, લેટ નાઇટ 10 બજે કે આસપાસ, સર ક્યાં કરું, મેં ઇસની ડિલિવરી લે લીએ, ક્યોંકિ સબ ઉધર રાજકોટમાં બુલિયન વાળા બોલતા અભી અભી ઘટેગા ગોલ્ડ. મેં તો અબ ક્યાં કરું, તો સરકો મેસેજ કિયા, સરકું જ હેજ કરું. સરને એડવાઇસ દી, તુરંત એડવાઇસ દે દી કે 50% શોર્ટ કર દો અગલી એક્સપાયરી કા, તો મેં શોર્ટ બી કરી દીયા. ફિર અચાનક એ નસીબ અચ્છા હૈ મેરા, ક્રાઇસિસ આ ગયા, એક દો દિન મેં બળ ગયા, દો તે 2000 તો એસે બળ ગયા. ફિર મેં સ્પેર ઓફ સબ કરી દીયા, અભી પડા તો હે 500 ગ્રામ ઉઠાને કા બાકી હૈ, 58,800 કે ભાવ કા, અભી 61,000 ચલ રહા હૈ, વો અભી બાઈંગ હૈ. બસ સર તુરંત જવાબ દેતે અમે. ठीक है, अभी एक्चुअली मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ कि जवाब देना या नहीं देना अलग बात है. अब होता क्या है कि कोई एडवाइजर के लिए फ़ोन करते हैं या मैसेज करते हैं तो मैं बनता हूँ कि आई एम नॉट योर एडवाइजर, लेकिन इनका सेटअप बना हुआ है. जैसे अभी सिल्वर में फ्राइडे को बोला क्या करूँ, मैं बोला अभी भी बेयरिश से होल्ड करो, अगले दिन इनको 3000 पॉइंट सिल्वर में हुआ. हाँ ये डज नॉट मीन जब मैं बोल दिया कि 3000 जाएगा, पर मैंने बोला व्यू बेयरिश है, तो उन्होंने वैसे ही रखा. फिर अपना जैसे ही शॉर्ट हुआ, फिर मैंने पूछा क्या हुआ ना, मैंने स्क्वायर अप कर दिया कि मुझे पता है उसका सेटअप में क्या हुआ होगा, तो आइडिया आ जाता है कि उनका सेटअप क्या है, वो कैसे कर रहे हैं. सिल्वर में भी तब रात को पहले बाइंग किया था मैंने फिजिकल सिल्वर, फिर रात को डाइवर्जन दिखा ना शॉर्ट कर दिया मैंने, पर सर को मैसेज किया तुरंत ही, सब कैरी करूँ कि शॉर्ट कर दिया था, कैरी करो सर के कैरी करो सब, तब कैरी किया. और वो 72,725 में सिल्वर बेची थी मैंने, 72,725 में बेची थी, वो मैंने 68,800 में ली, 68,800 में ली मैंने. बड़ा मूवमेंट, तो 4000 मतलब उठा ही इसको. सो अभी ये कहना कि मतलब आप लोग अपना सेटअप बनाओ, सेटअप बनाने के बाद एंट्री एग्जिट रूल बनाओ, रूल बनाने के बाद जब लाइव जाते हैं तो कहीं भी तकलीफ है तो मैं अवेलेबल हूँ उसके लिए, क्योंकि मुझे पता है कि आप रूल बेस्ड में जा रहे हो. कुछ बोलते हैं सर आपका व्यू क्या है, ऐसे क्या करेंगे, तो इसका मतलब वो कहीं ना कहीं पोजिशन बना रखा है वो इस तरह का, तो वो मैं उसके लिए मना करता हूँ कि आपको एक सर्टन रूल बना के चलो और साथ साथ में एक्टिविटी करो.
ठीक है, और कुछ नया स्टूडेंट जो है और जो ऑनगोइंग है उनका बारे में, उनको थोड़ा सा कुछ आपका जो जर्नी है वन ईयर का उसके अंदर थोड़ा सा कुछ बताना चाहते हो? बस सर की सब सर के पास सीखा ही तो है ऑनलाइन में, तो कभी कभी गुली भी मारता हूँ मैं, आता भी नहीं हूँ कभी। ऑनलाइन है बेसिकल, देखो ये ऑनलाइन है, मैं ज़बरदस्ती बोलता हूँ वीडियो ऑन करो, ठीक है, थोड़ा इरिटेट भी होते होंगे सभी लोग। कभी कभी मैं बाहर भी चला जाता हूँ डिलीवरी ने लेने का होता है ना, तब बस सर की एडवाइस खाली सुनी है मैंने कि ये मत करो, तब से मैंने ऑप्शन और खाली डिलीट मार दिया। ठीक है। देखो देखो जिसको जो नहीं है तो मैंने बोला कोई बात नहीं, आप समझो जो आपको मन करे, मैं इसलिए बोला जिसको जो खुशी लग रहा है डू इट, लेकिन उसको जस्टिफाई करो। ऐसा अभी क्या है ना, हम लोग दो चीज़ पढ़ाए, एक है सिस्टमेटिक रिस्क, एक अनसिस्टमेटिक रिस्क, ठीक है। अभी जस्ट हम डेढ़ घंटे से वही डिस्कस कर रहे थे, एवरीथिंग इज ऑन रूल बेस्ड, प्राइस सेक्शन को लिया है, फंडामेंटल देखा है, फिर अपना रूल बनाया है, एंट्री कंडीशन कुछ है, एग्जिट और मल्टीपल इंडिकेटर जो भी है सब कुछ, बट वो सर्टन कंडीशन के साथ काम कर रहा है, ठीक है। एंड विशिंग ऑल द बेस्ट धैर्य, और उनके लिए भी सभी लोगों को बेस्ट, 29 नवंबर को उनको शादी भी हो रहा है, सो अभी से उनका बेस्ट। चलो ठीक है, थैंक यू। है तो एक